दीपा, तुम चवन्नी। मैं चवन्नी। हाँ, शाबाश। अरे दीपा, ये तोता कहाँ से आया? बाबा, इसका नाम चवन्नी है। मामा इसे मेले से खरीद कर लाए हैं। खरीद कर लाए, खरीद कर लाए, खरीद कर लाए। अरे कितना शोर मचाता है ये। चल हट हट उड़। अरे दीपा की बाबा, मैं तो खुद ही भूल गई थी। तुमने प्रधानमंत्री जनधन योजना वाला खाता खुलवा तो लिया है, पर उसमें कोई लेन देन की? रेखा की माँ कह रही थी कि उन्हें खाते में लेन देन करने से कई सारे फायदे मिल रहे हैं। नहीं, अभी तक तो नहीं कर पाया। खाते में लेन देन करो, खाते में लेन देन करो, खाते में लेन देन करो। हाँ भगवान, कितना चीखता है ये। उड़ उड़। राम राम महेश। अरे कहाँ खोए हो भाई? अरे मास्टर जी, आप? राम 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 राम। अरे बस पूछिए मत। दीपा के मामा एक तोता ले आए। अब दिन रात इसकी चपड़ चपड़ सुननी पड़ती है। लगता है अभी भी तुम्हारे आसपास ही मंडरा रहा है। अरे तू यहाँ भी आ गया? चल हट हट। खाते में लेन देन करो, खाते में लेन देन करो। ये कौन से खाते की बात कर रहा है ये? ये तो क्या, अमृता भी बार बार कहती रहती है, जनधन योजना वाले खाते में लेन देन करते रहो। अरे महेश, अमृता और ये तोता दोनों ठीक ही तो कह रहे हैं। अब मुझे देख लो, इस योजना के अंतर्गत मैंने जो खाता खुलवाया उसमें समय समय पर लेन देन करता रहता हूँ। बचत तो बचत, मेरे रिटायर होते ही पेंशन का भी फायदा मिलेगा। सच मास्टर जी? हाँ, और यही नहीं, जनधन योजना में खाता खोलते ही एक रुपे डेबिट कार्ड मिलता है। अगर इस डेबिट कार्ड के द्वारा खाते में बराबर लेन देन करते रहो तो पूरे परिवार को किसी दुर्घटना के समय पर 1 लाख रुपए तक के बीमा का फायदा भी मिल सकता है। ओह, इतने सारे फायदे। तो जैसा कि अमृता और ये तोता कह रहे हैं, खाते में लेन देन करना शुरू कर लो। खाते में लेन देन करो, रुपए कार्ड का इस्तेमाल करो और बीमा का फायदा पाओ। अरे मुखिया जी, अच्छा हुआ जो आप मुझे यहीं मिल गए। मैं आपकी सलाह लेना चाहता था। हाँ हाँ, बताओ महेश। खाते में लेन देन करो, खाते में लेन देन करो। अरे ये तोता कौन सा खाता चालू रखने की बात कर रहा है? अरे मुखिया जी, इसी बारे में तो आपसे मिलना चाहता था। ये जनधन योजना वाले खाते में लेन देन की बात कर रहा है। सही तो कह रहा है। अगर समय समय पर अपने खाते में बचत करते रहो तो ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी मिल सकती है। ओवरड्राफ्ट? वो क्या होता है मुखिया जी? ओवरड्राफ्ट यानी सही सही बचत करने पर ग्राहक को खाते में जितने पैसे हैं उससे ज्यादा 5,000 रुपयों तक का उधार मिल सकता है। उधार? ऐसा भी हो सकता है? अरे बिल्कुल हो सकता है। बस खाते में लेन देन जारी रखो। खाते में लेन देन करो और ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी पाओ। हाँ हाँ चवन्नी, समझ गया। खाते में लेन देन जारी रखो। मतलब ये तोता तो काफी समझदार निकला। खाते में लेन देन करो और ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी पाओ। काफी समझदारी की बात है। एक बार जब मैं शहर गया था, किसी ने मेरी जेब काट ली। शुक्र है जो मैंने जनधन योजना वाला खाता बनवा रखा था। अपने एटीएम कार्ड से फटाफट पैसे निकाल लिए। ओह, तो मतलब बिरजू, ये खाता मुसीबत में काफी काम आया। मुसीबत में ही नहीं महेश, खाता चालू रहने पर एलपीजी पर सरकार से जितनी भी सब्सिडी मिलेगी सीधा तुम्हारे खाते में जाएगा, बल्कि मनरेगा का पैसा भी इसी खाते में अपने आप आ जाएगा। सच? वाह भाई वाह, इतना सब कुछ सिर्फ खाते में लेन देन से? अरे बिल्कुल। इस बचत से तुम कुछ सालों बाद अपनी सारी जिम्मेदारियां पूरी कर सकते हो। एक ना एक दिन बेटी की शादी भी तो करनी है ना, क्यों? खाते में लेन देन करो, खाते में लेन देन करो। अच्छा अच्छा चवन्नी, ठीक है। अरे वाह, चवन्नी तो तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त बन गया है। ये समझदारी की बात जो करता है,
अब मैं जनधन योजना के सारे फायदे समझ गया हूँ। कल ही जाकर खाते में थोड़े पैसे डालूंगा। चलो, किसी की बात तो तुम्हारे कानों पर पड़ी। और जब सारे जरूरी काम निपटा लो ना, तो मेरे लिए वो वाले झुमके खरीद लाना। झुमके खरीद लाना, झुमके खरीद लाना। हाँ हाँ चवन्नी, ले आऊंगा, बस भी कर। अब मैं समझ गया, ठीक है। बचत की बचत, ओवरड्राफ्ट की सुविधा, 1 लाख का बीमा अगर हो जाए कोई दुविधा। एलपीजी की सब्सिडी और मनरेगा के पैसे, पीएमजेडीवाई के फायदे हैं ऐसे। आज ही खाता खुलवाओ और लेन देन करते रहो, लेन देन करते रहो। माइक्रोसेव के सौजन्य से जनहित में जारी।